हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल फार्मासिस्ट केयर। मैं हूं रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट महेंद्र सिंह। तो फ्रेंड्स, आज आपके सामने है एल्डिजेसिक कोल्ड एंड फ्लू टैबलेट, जिसका यूज जैसा कि इसके नाम से ही पता चल जाता है कि यह मेडिसिन कोल्ड एंड फ्लू में यूज होने वाली टैबलेट है। इस टैबलेट का यूज सर्दी, जुकाम, बुखार, खांसी, नाक का बहना, छींक आना, एलर्जी, कफ और अदर फ्लू सिम्टम में इसका उपयोग किया जाता है। एल्डिजेसिक कोल्ड एंड फ्लू टैबलेट का यूज कॉमनली कोल्ड सिम्टम्स में किया जाता है। यह बंद नाक में भी बढ़िया रिजल्ट्स देता है और इसके साथ साथ बदन दर्द में भी यह टैबलेट बहुत ही बढ़िया आराम देता है। यह एलर्जिक सिम्टम्स में भी हेल्प करता है, जैसे कि नाक का बहना, आंखों में पानी है। यह टैबलेट जमे हुए कफ को पतला करता है और कफ को एक्सपेल मतलब बाहर निकालने का काम करता है, और श्वास नली में जो ब्रीदिंग होती है उसको ईजी करता है, जिससे श्वास का इन और आउट होना आसान हो जाता है। एल्डिजेसिक कोल्ड एंड फ्लू टैबलेट का ये 10 टैबलेट का स्ट्रिप है। इसकी जो प्राइस है 80 रुपीज़ है और ये मार्केट में आपको हर मेडिकल स्टोर पर आसानी से उपलब्ध हो जाएगा। और एंटी कोल्ड मतलब जुकाम के लिए बहुत ही बढ़िया शानदार मेडिकेशन है और इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा है, जो बदन दर्द और जुकाम बुखार में काम आता है। और सर्दी के समय जो जुकाम बुखार होता है उसमें ये बढ़िया रिजल्ट देता है, क्योंकि सर्दी में जो बुखार होता है उसके साथ साथ बदन दर्द भी होता है, तो ये बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देता है। अब हम बात करें इसके कॉम्बिनेशन की, तो इसमें जो पहला कॉम्बिनेशन है एसिक्लोफेनाक जो 100 mg और पैरासीटामोल 325 mg और फिनाइलफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड जो 5 mg और सिट्रिजिन डाइहाइड्रोक्लोराइड 5 mg और कैफीन है जो कि 25 mg है। इसके अंदर एसिक्लोफेनाक ये एक पेन किलर की कैटेगरी से बिलोंग करता है। ये उन केमिकल मैसेंजर को ब्लॉक करता है जो बॉडी में पेन के लिए रेस्पॉन्सिबल होते हैं। पैरासीटामोल ये एक एनाल्जेसिक और एंटीपायरेटिक की कैटेगरी से बिलोंग करता है। यह दर्द और बुखार को रिड्यूस करने का काम करता है, क्योंकि सर्दी जुकाम के साथ साथ बुखार भी रहता है शरीर के अंदर। फिनाइलफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड है, ये डिकॉन्गेस्टेंट कैटेगरी से बिलोंग करता है, जो नाक बंद और कॉन्गेशन जैसी समस्या में हेल्प करता है। सिट्रिजिन डाइहाइड्रोक्लोराइड है, ये एक एंटी एलर्जी कंटेंट है, जो एलर्जिक सिम्टम्स होते हैं जुकाम के साथ साथ, जैसे कि नाक में पानी आना, छींक आना, आंखों में पानी आदि समस्याओं में ये रिलीफ प्रदान करता है। और जो कैफीन है, ये कैफीन जो कि इसके अंदर कंटेंट है पैरासीटामोल और एसिक्लोफेनाक है, इनके इफेक्ट को बढ़ा देता है और सिट्रिजिन के कारण जो स्लीपनेस फील होती है उसको कम करता है। अब हम बात करेंगे एल्डिजेसिक टैबलेट या फिर एल्डिजेसिक कोल्ड एंड फ्लू टैबलेट के डोजेज के बारे में। इस टैबलेट को कोल्ड एंड फ्लू वाले पेशेंट्स को सुबह शाम दिया जाता है और अधिक प्रॉब्लम हो तो इसको दिन में 3 बार भी दिया जा सकता है। यह डोजेज एडल्ट पर अप्लाई किया जाता है। वैसे ड्रग की डोजेज पेशेंट्स के बॉडी और एज के हिसाब से कैलकुलेट करके फिक्स किया जाता है डॉक्टर के द्वारा। अब हम बात करेंगे एल्डिजेसिक कोल्ड एंड फ्लू टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। तो पहला ये साइड इफ़ेक्ट्स ये है कि नोजिया है, वॉमिटिंग है, स्टमक पेन है, डिफ़िकल्टी इन स्लीपिंग मतलब सोने में प्रॉब्लम, एलर्जिक रिएक्शन, स्लीपनेस और इम्पेयरमेंट इन कोऑर्डिनेशन और हेडेक। तो फ्रेंड्स, आज हमने बात की एल्डिजेसिक कोल्ड एंड फ्लू टैबलेट के बारे में A to Z इन्फॉर्मेशन। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। अगर आपको इसी प्रकार से किसी अन्य टॉपिक पर या मेडिसिन पर रिव्यू चाहिए तो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं, जिससे कि हम उस पर वीडियो बना सकें और आप तक पहुंचा सकें। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।